एक्सरसाइज 16.2 क्वेश्चन नंबर 6 हमने डिटरमिन करना है क्रिटिकल पॉइंट्स की लोकेशंस और उसके बाद उसकी नेचर बतानी है। तो नेचर आप फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से भी कर सकते हो, सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से भी। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करते हैं कि हमने क्रिटिकल पॉइंट्स निकालना है। तो क्रिटिकल पॉइंट्स के लिए हमें क्या चीज़ चाहिए? फर्स्ट डेरिवेटिव चाहिए फंक्शन का। तो 5x³ का फर्स्ट डेरिवेटिव क्या होता है कि 5 कांस्टेंट है, बाहर आ गया, और x³ का डेरिवेटिव क्या है? 3x² और 20 का डेरिवेटिव 0। ये हमारे पास बन जाएगा 15x²। ये हमारे पास डेरिवेटिव आ गया। अब नेक्स्ट हमने क्या करना है? क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि फर्स्ट डेरिवेटिव को इक्वल टू 0 रख देते हैं और इसको सॉल्व कर देते हैं। इससे जितना x की वैल्यूज आएंगी वो हमारी x वैल्यूज होंगी क्रिटिकल पॉइंट्स के लिए। ये हमारे पास है 15x² इज इक्वल टू 0। दोनों साइड पे अगर हम 15 से डिवाइड कर दें तो हमारे पास आ जाएगा x², और अगर हम दोनों साइड पे स्क्वायर रूट है तो हमारे पास क्या आ जाएगा? x इज इक्वल टू 0। ये क्रिटिकल पॉइंट की x वैल्यू है। y वैल्यू को निकालने के लिए हम इसी x को इक्वल टू 0 रख के फंक्शन में जहाँ जहाँ x है वहाँ पे 0 पुट कर देते हैं, तो हमारे पास y या f ऑफ 0 की वैल्यू आ जाती है। इसका मतलब है कि हमारे पास जो लोकेशन है क्रिटिकल पॉइंट की, लोकेशन ऑफ क्रिटिकल पॉइंट मीन्स कि x वैल्यू क्या है उसमें और y वैल्यू क्या है, ये आ गया। दैट मीन्स ये हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट, एक क्रिटिकल पॉइंट आ गया। अब क्योंकि एक क्रिटिकल पॉइंट है और हमने नेचर फाइंड करनी है इस क्रिटिकल पॉइंट की, जिसमें x क्या है? 0 है। इसके लेफ्ट पे आ सकते हैं बहुत सारी वैल्यूज और राइट में बहुत सारी वैल्यूज आ सकती है। हम सिंप्लीफाइड वैल्यू ले लेते हैं। अब फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट से हमने इसकी नेचर बतानी है। तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि हमारे पास क्रिटिकल पॉइंट है, उसको हम एक्स डायरेक्ट से रिप्रेजेंट करते हैं। वो क्या है? वो है 0। हम इसको लेते हैं, इसके लेफ्ट पे हम कोई वैल्यू ले लेते हैं एंड, और इसी के राइट पे हम वैल्यू ले लेते हैं। तो अगर हम लेफ्ट में -1 ले और राइट पे 1 ले, आप कोई भी वैल्यू ले सकते हैं। इसका हम फर्स्ट डेरिवेटिव के अंदर सब्स्टिट्यूट कर दें। फर्स्ट डेरिवेटिव था 15x², जहाँ जहाँ x था हम आप क्या पुट कर देते हैं? -1। आंसर -1 का स्क्वायर +1 आएगा, तो आंसर क्या आता है? 15, विच इज पॉजिटिव। इसी तरह अब हम इसी डेरिवेटिव के अंदर x राइट पुट कर देते हैं, विच इज 1, और 1 का स्क्वायर भी पॉजिटिव 1 ही आता है, तो इसका आंसर भी क्या है? 15 है, ग्रेटर देन 0। इसका मतलब है कि फंक्शन हैज नो रिलेटिव एक्सट्रीमा, नो रिलेटिव एक्सट्रीमा। दैट मीन्स ये एक्सट्रीमम, ये ना इसका मिनिमम है और ना ही मैक्सिमम है। 0 या किस पॉइंट के ऊपर? एट x इज इक्वल टू 0 माइनस 20। इस क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर ना फंक्शन का रिलेटिव मिनिमा है ना फंक्शन का रिलेटिव मैक्सिमा है। अब ये पॉइंट ऑफ इंफ्लेक्शन है कि नहीं है, इसको हम कैसे चेक करते हैं? बाय फाइंडिंग द सेकंड डेरिवेटिव। सेकंड डेरिवेटिव 15x² का सेकंड डेरिवेटिव क्या होगा? हमारे पास f प्राइम क्या था? 15x²। तो इसका डेरिवेटिव लेंगे तो x² का डेरिवेटिव क्या होता है? 2x। दैट मीन्स ये आ जाता है 330x। अब हम इस फंक्शन के अंदर डबल डेरिवेटिव के अंदर क्रिटिकल पॉइंट को पुट कर देते हैं। अगर ये 0 आ जाता है तो ये वाला पॉइंट हमारा क्या होगा? पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। 30 इज इक्वल टू 0। इसका मतलब है कि बाय फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट हमने शो कर दिया कि 0 और -20 इज पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन। क्योंकि फर्स्ट डेरिवेटिव टेस्ट में यही कहा गया था कि अगर क्रिटिकल पॉइंट के लेफ्ट और राइट पे वैल्यू डेरिवेटिव का साइन सेम हो, फिर आपने क्या चेक करना है? इसका मतलब होगा कि रिलेटिव एक्सट्रीमा नहीं है। उसके बाद आपने डबल डेरिवेटिव फाइंड आउट करना है, उसके अंदर उस क्रिटिकल पॉइंट को पुट कर देना है। अगर वो 0 आ जाता है उसकी वैल्यू, तो इसका मतलब होगा ये पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होगा। अगर 0 नहीं आता तो ये पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन नहीं होगा।
जो कि यूजुअली आएगा। ये सारा कुछ हो गया। लेकिन अगर आपसे कहा जाए कि इसी क्वेश्चन को आप सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट से फाइंड करो, मे बी यू गेट द आंसर, मे बी यू डोंट गेट द आंसर, बट हम उस सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट को कर लेते हैं। सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट मीन्स हमने सेकंड डेरिवेटिव निकालना है, विच इज 30x। अब सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट क्या कहता है कि आपने सारे क्रिटिकल पॉइंट इसके अंदर पुट करने हैं। हम क्रिटिकल पॉइंट इसके अंदर पुट कर देते हैं जो कि सिर्फ 0 है, तो आंसर क्या आता है 0। तो सेकंड डेरिवेटिव टेस्ट कहता है कि उसको यहाँ से नो कंक्लूजन मिलता है, वो कुछ नहीं कह सकता यहाँ से।